गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. सो लेट अस स्टार्ट हिस्ट्री चैप्टर 8. नेम ऑफ दिस चैप्टर इज डिवोशनल पाथ टू द डिवाइन. आई होप you might have seen the people, those who are doing the prayer of God, doing prayer in a different manner. Sometime you might have seen the people are going to the temple to offer their faith to the particular God. Especially when I am talking about the Hinduism, there is a lot of God and goddesses that used to be worshipped by us. And to worship them, generally we used to go to the temples. Muslim goes to masjid, Christian goes to church, and there are different people's beliefs in different faith, and they used to do the prayer according to their religion, according to their faith. However, you might have seen a lot of people worship the God and goddesses in their home. You might also have seen that there are few peoples, those who do not go to temple, do not do idol worship. Idol worship means murti puja. Instead, they used to do the prayer very silently. How? Silently. कैसे? They used to sing the hymns and do the prayer by taking the name of God and goddesses silently. कुछ लोग तो भजन गाते हैं, लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो चुपचाप देवी देवताओं के नाम का जाप करते हैं. लाइक यू माइट हैव सीन द पीपुल इज हैविंग डिफरेंट टाइप ऑफ गार्लैंड्स. दे यूज टू कीप इन देयर हैंड, जैसे रुद्राक्ष का माला होता है, हाथ में लोग रखेंगे और एक एक करके राम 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 जपते हैं. कुछ लोग ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय. कुछ लोग जय मां दुर्गे, जय मां दुर्गे, जय मां दुर्गे कुछ बोलते हैं, और ज्यादातर लोग चुपचाप अपने मन में भगवान का नाम लेते हैं और माला जपते हैं. कुछ लोग 51 बार करेंगे, कुछ लोग 108 बार करेंगे, कुछ लोग और भी ज्यादा करते हैं. ये अपना अपना विश्वास है. और ये केवल हिंदुइज्म में नहीं है, इवन इन इस्लाम दे ऑल्सो हैव
same type of things, but it is not from the Rudraksh. They used to get it from the Iran or Iraq or Saudi Arabia, from the Mecca, Medina. They also used to do the prayer silently while some of them goes to offer the namaz, but some of them used to go do silently in their home or wherever they are. You might have seen that there are few peoples while offering this type of prayer, they used to start crying also. Sometimes you might have seen that tears comes out from their eyes. So there is a lot of bhakti. Bhakti, their faith is in the bhakti. Or there is a lot of people, those who have believed in the bhakti of a particular god or different god. Same way Sufi movement in the Islam, that also evolved since the 8th century, where they used to do bhajan, kirtan or qawwalis, or even repeating the names of God in silence. And notice that some of them are moved to tears. बहुत से ऐसे लोग होते हैं भगवान का नाम लेते लेते वो इतना मग्न हो जाते हैं उसमें कि उनके आंखों से आंसू गिरने लगता है. तो दिस चैप्टर टेल अस हाउ द पीपुल हैव द बिलीव्स. एज यू नो दैट इन द हिंदुइज्म the people used to worship nature in the form of god and goddesses in the early time. God and goddesses like the earth god, thunder god, rain god. They have the fear of a snake, so we used to worship the snake also. We used to worship the elephant. So different things which we need in our daily life, or we have the fear, they are started to be worshipped by the human being, since they do not know actually what is God and goddesses, but they know they have the fear. If they do not get the rain, they know that without rain no crop can be cultivated, so they have started to worship the rain god. They have the fear of thunder. Sometimes due to thunder a lot of people used to be killed. A snake used to bite the people. Same way the different things of nature is started to be worshipped by the people. However, after some time, when the kingdoms, before the large kingdom emerged, different people, different groups of people worship their own god and goddesses. As people were brought together through the growth of town, trade and empire, new ideas began to develop. जैसे समय बीता
लोग जैसे जैसे अपने टाउन में शहरों में रहने लगे, शिक्षित होते गए, सभ्यता का विकास होता है, तब लोगों ने अपने जो पहले नेचर को केवल वर्शिप करते थे, प्राकृतिक चीजों की पूजा करते थे, धीरे धीरे उसमें बदलाव आता है। द आइडिया दैट ऑल लिविंग थिंग्स पास थ्रू काउंटलेस साइकिल ऑफ बर्थ एंड रीबर्थ परफॉर्मिंग गुड डीड्स एंड बैड कम टू वाइडली एक्सेप्टेड, मतलब ये आइडिया लोगों ने स्वीकार किया, लोगों के मन में आया कि आज जो हम कर रहे हैं उस कर्म का फल हमें अगले जन्म में मिलेगा। वॉट एवर वी आर डूइंग इन दिस वर्ल्ड, वॉट एवर डीड्स वी आर डूइंग, जो भी हम काम करते हैं अच्छा या बुरा, उसका परिणाम हमें अगले जन्म में मिलता है। और जीवन एक चक्र है, कहते हैं ना 84 लाख योनि है। सो इट इज वी आर टेकिंग द बर्थ आइदर इन ए रिच फैमिली और इन द अपर कास्ट और लोअर कास्ट, इट इज बिकॉज व्हाट डीड्स वी हैव परफॉर्म इन दिस लाइफ, जो अभी हमें जीवन मिला है उस जीवन में हमने क्या किया है। अगर हमने अच्छे कर्म किए हैं तो मैं अगले जन्म में ब्राह्मण फैमिली में या राजा के परिवार में जन्म लूंगा। अगर हमने अच्छे कर्म नहीं किए हैं तो शूद्र या छोटी जाति या एक साधारण परिवार में मैं जन्म लूंगा, और अगर बहुत ही गंदा काम किया है तो कीड़ा मकोड़ा। सो इट इज ए साइकिल ऑफ बर्थ एंड रिबर्थ एंड दैट इज कीप ऑन गोइंग एंड व्हाट यू टूक द न्यू बर्थ इट बिकॉज ऑफ योर डीड्स दैट यू हैव परफॉर्म इन दिस लाइफ। सिमिलरली द आइडिया दैट ऑल ह्यूमन बींग्स आर नॉट इक्वल इवन एट बर्थ गेन ग्राउंड ड्यूरिंग द पीरियड, हर कोई समान नहीं होता है, ये भी लोगों का विश्वास था कि जो हम कर्म करते हैं उसके हिसाब से हमारा जन्म होता है, और अगर हमने कुलीन या ब्राह्मण परिवार में या राजा के परिवार में जन्म लिया है तो हम ने निश्चित रूप से पिछले जन्म में बहुत अच्छे कर्म किए थे। और हर कोई जो जन्म ले रहा है, चाहे वो अच्छे परिवार में हो, राजा के परिवार में हो, मंत्री के परिवार में हो, ब्राह्मण के परिवार में हो, या शूद्र हो, या नीची जाति का हो, कोई भी हो, ये आपके कर्म के अनुसार आपका जीवन है, तो आप बराबर नहीं हो सकते। जिसने अच्छे कर्म किए हैं उसने अच्छे परिवार में जन्म लिया है और वो ज्यादा अच्छा करेगा, तो वो हमसे सुपीरियर है। और जो बुरे कर्म किए थे, जिसने लो कास्ट में जन्म लिया वो इन्फीरियर है, मतलब जिसने बड़े परिवार में जन्म लिया बाय बर्थ दे हैव टू एंजॉय सर्टेन प्रिविलेज एंड दे आर सुपीरियर देन द कॉमन पीपल और ऑर्डिनरी पीपल। सो बिलीव दैट सोशल प्रिविलेज कम फ्रॉम बर्थ इन ए नोबल फैमिली और ए हाई कास्ट वाज सब्जेक्ट टू मेनी लर्न टेक्स्ट। सो व्हाट एवर बर्थ यू आर टेकिंग it is only because of the deeds that you have performed and you have to enjoy your rights, birthright. So many people were uneasy with such idea. I think you will also now have the knowledge and you will not believe. So many people by the 8th century had rejected this idea that whatever the birth we are taking and if I have taken the birth in the family of a king, that means I have to enjoy most of the privilege, and if someone is born in the low caste they will not enjoy. So this is rejected by the 8th century. Now those who do not believe in that ideology, they have accepted the teaching of Buddha and Jainas
महावीर भगवान महावीर ने जिस धर्म की स्थापना की थी उसको हम जैन कहते हैं और गौतम बुद्ध का बुद्ध। सो अकॉर्डिंग टू विच इट वॉज पॉसिबल टू ओवरकम सोशल डिफरेंस एंड ब्रेक द साइकिल ऑफ रीबर्थ थ्रू पर्सनल एफर्ट। भगवान बुद्ध और भगवान महावीर ने यह कहा था कि अगर आप अच्छे कर्म करते हैं तो आपका जो जन्म होगा वो अच्छे परिवार में होगा, तो उस और आपको मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है। मतलब यू कैन नॉट टेक द रीबर्थ, मतलब आप भगवान में विलीन हो जाएंगे, आपका पुनर्जन्म नहीं होगा। सो थ्रू पर्सनल एफर्ट्स, अगर आप अच्छे डीड कर्म करते हैं। अदर फेल्ट अट्रैक्टेड टू द आइडिया ऑफ ए सुप्रीम गॉड हु कुड डिलीवर ह्यूमन फ्रॉम सच बॉन्डेज इफ अप्रोच विद डिवोशन ऑफ भक्ति। मतलब और लोगों का बिलीव था, दूसरे लोगों का बिलीव था जिनको महावीर में और जैन में नहीं तो दूसरे धर्म में था। सुप्रीम गॉड एक ऐसा भगवान जो सब भगवानों से ऊपर है, अगर आप अच्छे कर्म करते हैं तो फिर आप भी सुप्रीम गॉड के शरण में चले जाते हैं और वो होता है भक्ति से, चुपचाप साइलेंटली कभी भजन गाते हुए, कभी साइलेंटली चुपचाप भजन पूजा करते हुए, राम नाम जपते हुए या किसी भगवान का नाम जपते हुए। अगर आप साइलेंटली ये काम भक्ति करते हैं तो भी आप मोक्ष को प्राप्त होते हैं। द साइकिल ऑफ बर्थ एंड रीबर्थ इज नॉट फॉर यू। सो दिस आइडिया एडवोकेट इन द भगवद गीता ग्रोइंग पॉपुलरली इन द अर्ली सेंचुरी ऑफ कॉमन। ठीक है, शिवा विष्णु एंड दुर्गा एज सुप्रीम डाइटीज, मतलब देवी देवता, केम टू बी वर्शिप थ्रू एलोबरेटेड रिचुअल। रिचुअल करते हैं अनुष्ठान के साथ, बड़ी तामधाम के साथ अनुष्ठान होता था, भगवान शिव विष्णु और दुर्गा को पूजा जाता था। एट द सेम टाइम गॉड्स एंड गॉडेसेस वर्शिप इन डिफरेंट एरियाज केम टू बी आइडेंटिफाइड विद शिवा विष्णु और दुर्गा। मतलब इस समय जो अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग जगहों पर जो लोग अपने देवी देवताओं की पूजा करते थे उन्हें भी इन्हीं तीनों के अंदर माना गया कि ये शिव या विष्णु या दुर्गा के अवतार हैं। इन द प्रोसेस लोकल माइथ एंड लीजेंड्स बिकम ए पार्ट ऑफ द पुरानिक स्टोरीज एंड वे आर इंट्रोड्यूस एंड मेथड्स ऑफ वर्शिप रिकमेंडेड इन द पुराणास वे आर इंट्रोड्यूस इन टू द लोकल कल्ट्स। मतलब लोकल लोग अपने अपने विचारों को उसमें ऐड करते गए। मान लिया कि सभी देवी देवता या तो भगवान विष्णु शंकर या दुर्गा है, लेकिन लोगों की मान्यताओं के हिसाब से अपने अपने ढंग से उसमें पूजा करने लगे। सो इवेंचुअली द पुराणास also laid down that it was possible for devotee to receive the grace of God regardless of their caste status. The idea of bhakti becomes so popular that even Buddhists and Jains adopted these beliefs. ठीक है, आइडिया ऑफ भक्ति इतना पॉपुलर हो गया कि लोग उसी को मानने लगे। अब मैं एक चीज बताता हूं, लोकल माइंड कैसे उसमें ऐड हो। जैसे तुमने देखा होगा हमारे यहां दुर्गा जी की पूजा होती है, बंगाल में भी होती है, हमारे यहां भी होती है, साउथ इंडिया में भी होती है। अब दुर्गा जी की पूजा में हमारे यहां एक रिवाज है, मांग में सिंदूर लगाना, पैरों में लाल रंग लगाना, इसके अलावा एक चीज तुमने देखा होगा सप्तमी या अष्टमी को लोग खोइंचा भरते हैं। साउथ इंडिया में तो ये सिस्टम नहीं,
साउथ इंडिया में भी दुर्गा माता की पूजा होती है, वहां तो नहीं खोंचा भरा जाता है। तो अपने अपने हिसाब से जहां का जो रिवाज होता है वो सब इसमें डाल दिए गए। लोगों ने अपने हिसाब से उस देवी देवताओं की पूजा और लोकल माइंड, लोकल विश्वास जो लोगों का था, उन्होंने अपने विश्वास के हिसाब से सब देवी देवताओं की पूजा करनी शुरू कर। ओके नाउ।